GL 6074 रिमोट कंट्रोल ग्लास चिमनी। इस चिमनी को जब ये आपकी इंस्टॉल है, हाउ टू ऑपरेट इट, इसको ऑपरेट करने के लिए सबसे पहले आप मेन कनेक्शन ऑन करें। आपके फ्रंट पैनल पर एलईडी लाइट ऑन हो जाएगी और पावर ऑन ऑफ हो जाएगा। इसमें आप पैनल पे देखें ना, आपको टोटल 6 बटन्स नजर आ रहे हैं, टच कंट्रोल बटन है और एलईडी नजर आ रही है। टॉप वन इज फॉर स्पीड नंबर 1, ये डिनोट करेगा, जैसे अभी यहां पे F0 डिनोट हो रहा है, इसको आप प्रेस करेंगे F1 डिनोट करेगा। सेकंड स्पीड सेकंड बटन है, थर्ड स्पीड के लिए थर्ड बटन है। एलईडी के नीचे डिस्प्ले, एलईडी डिस्प्ले के नीचे फर्स्ट बटन आपका लाइट का है। द सेकंड बटन इज फॉर द सर्विस मोड, जो सिर्फ आप सर्विस, जब चिमनी की आप क्लीन करना चाहते हैं, खोल के फिल्टर साफ करना चाहते हैं खुद, या सर्विस टेक्नीशियन करना चाहता है, आप इसको करेंगे। एंड दिस इज ऑन एंड ऑफ बटन, ये पावर ऑन ऑफ करेगा। अब चिमनी को मैन्युअली ऑन करने के लिए पावर को प्रेस करें, आपके सब बटन्स के अंदर लाइट ग्लो कर रही है। अब आपने इसको ऑन करना है, फैन 1 को आप प्रेस कर दें, ये ओपन लिखा हुआ आ रहा है, द शटर इज गेटिंग ओपन, जो फ्रंट ग्लास है ये ओपन हो रहा है। जो ये आप साउंड सुन रहे हैं इसके अंदर, ये हाइड्रोलिक की है, जो कि इलेक्ट्रॉनिक हाइड्रोलिक है और पावर के साथ वो काम कर रहा है। अब आप देखेंगे कि अभी आपने देखा कि इसकी साउंड फर्स्ट टाइम में ज़्यादा थी, एट दैट टाइम ये फर्स्ट 3 पर ऑन होता है जब भी आप ऑन करेंगे। अब ये वापस बैक F1 पोजीशन में है। आप इसकी स्पीड फर्दर बढ़ाना चाहते हैं, प्रेसिंग F2 आ गया है, फैन 2 इज वर्किंग, मीन स्पीड 2 इज ओवर देयर। थर्ड स्पीड के लिए आप इसको फर्दर थर्ड बटन को दबाएंगे, वापस आपने नंबर 1 पे जाना है, प्रेसिंग। आपने लाइट ऑन करनी है, प्रेस द लाइट बटन, लाइट ब्लू हो गई है और जो फैन चल रहा है वो भी ब्लू है और लाइट भी ब्लू है। जैसे ही आप इसको लाइट को बंद करेंगे, ये वापस व्हाइट हो जाएगी और लाइट बंद हो जाएगी। अब आप इसको चिमनी को ऑफ करना चाहते हैं। जब आप ऑफ करेंगे, इसको आपको पावर को ही दबाना होगा। जैसे ही आपने पावर का बटन दबाया, इसके अंदर ऑटोमेटिकली 60 सेकेंड का प्रीसेट टाइम आ जाएगा। अब ये चिमनी 60 सेकेंड्स के बाद बंद होगी। बेसिकली ये इस पर्पज से है कि आपने काम खत्म कर दिया है और किचन में जो बाकी का बचा हुआ स्मोक, स्मेल या हीट है, उसको रिमूव करने के लिए 1 मिनट में ये काफ़ी स्मोक बाकी का जो बचा है उसको रिमूव कर देगी सर्कुलेट करके, और चिमनी वापस बंद हो जाएगी। अगर आप इससे पहले इसको बंद करना चाहते हैं तो दोबारा से आप ऑन ऑफ बटन को प्रेस कर दें, तो ये इस टाइमर को बाईपास करके इमीडिएटली ऑफ कर देगा। जैसे अगेन यू आर लिसनिंग द साउंड ऑफ मोटर। ये हाइड्रोलिक मोटर है जो शटर को वापस डाउन कर रही है। नाउ द चिमनी इज बैक इनटू स्टैंड बाय पोजीशन। आपको दोबारा से हम दिखा रहे हैं कि बाईपास करने के लिए ये जैसे ऑन किया, शटर इज गेटिंग ओपन, 60 सेकंड का टाइम आया, ये टाइमर लग गया। टाइमर बाईपास करना है, अगेन प्रेस इट, टाइमर बाईपास हो गया एंड ग्लास विल डाउन इमीडिएटली।
चिमनी ऑफ हो जाएगी और ग्लास डाउन होके स्टैंड बाई पोजीशन में आ जाएगा। अब आप अपनी चिमनी को घर पे खुद क्लीन करना चाहते हैं और क्लीनिंग के लिए इज अ वेरी सिंपल मेथड। इसके अंदर कैसेट फिल्टर लगा हुआ है जिसमें 7 लेयर्स होती हैं। एल्यूमिनियम कैसेट फिल्टर इज ओवर देयर। उसको आप हफ्ते के बाद भी कर सकते हैं और 15 दिन में भी, एज डिपेंड्स ऑन योर यूजेज। आप किस तरीके का ऑयल यूज करते हैं, कितना ऑयल यूज करते हैं। अगर ऑयल कम यूज करते हैं तो आप 15 दिन में उसको क्लीन कर सकते हैं, और नहीं तो आप वीकली भी उसको यूज कर सकते हैं, या जिस टाइम आपको लगे उससे पहले करना चाहे पहले भी कर सकते हैं। चिमनी आपकी स्टैंड बाई मोड में है। प्रेस ऑन ऑफ बटन। नाउ ये आपका सर्विस बटन है। जब आप इसको दबाएंगे 3 सेकंड के लिए आपको इसको दबा के रखना है। जैसे ही आप दबाएंगे शटर इज गेटिंग ओपन। अब ये आपका शटर ऑन है पर फैन नहीं काम कर रहा है। अगर अब आप कोई भी फैन दबा के प्रेस करना चाहेंगे फैन काम नहीं करेगा, मोटर काम नहीं करेगी इसकी, बट लाइट काम करेगी। आप लाइट दबा सकते हैं, ऑन कर सकते हैं। अब आप इसके अंदर आराम से हाथ डाल सकते हैं। द शटर विल नॉट गो डाउन किसी भी कीमत पे। आप ये इसका बटन प्रेस करें, लॉक का बटन प्रेस करें, फिल्टर ये बाहर आ जाएगा। इस फिल्टर को आप ल्यूक वार्म में वाटर में बाल्टी में डाल दें या किसी टब में डाल दें, उसके अंदर डिटर्जेंट डाल दें। थोड़ी देर के बाद जो ऑयल है वो विद द हॉट वाटर बाहर आ जाएगा। सर्फ जो सा है या लिक्विड कोई भी आप डालते हैं डिटर्जेंट, वो इसमें डाल के आप हल्का सा स्क्रब कर दें, जोर से स्क्रब ना करें। ये इसके जो होल्स है, जो इसके अंदर डर्ट जमी हुई है वो बाहर आ जाएगी। इसको हल्का सा जो पानी है उसको निकाल लें, साफ कपड़ा लें, इसको सुखा लें। जब ये सूख जाए, साफ हो जाए, वापस इस बटन को प्रेस करें। ये बैक लॉक है, जो बैक लॉक साइड में लगेंगे उन ग्रूव्स में जाकर, और इसको आप प्रेस करके रखें आगे लगाने के लिए। आप इवन इसको नीचे से झुक के देख सकते हैं और आराम से लगा सकते हैं। अंदर पूरा इसका ब्रैकेट बना हुआ है जिसके अंदर ये जाके लगेगा। अब आपको ये शटर डाउन करना है। शटर डाउन करने के लिए आपको 3 सेकंड के लिए ऑन ऑफ स्विच को दबा के रखना है। बीप साउंड के साथ। नाउ दिस इज शोइंग, कॉशन है बीप की, ये बंद हो रहा है, हाइड्रोलिक। अब चिमनी वापस आपकी स्टैंड बाई पोजीशन में आ गई है। इसको आप ऑपरेट कर सकते हैं। प्रेस इट, लाइट आ गई है। अब प्रेस द बटन, द चिमनी इज फंक्शनल। ये अभी जो हमने आपको बताया ये मैनुअल ऑपरेशन था। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं, इसका ये रिमोट है। दिस इज रिमोट कंट्रोल्ड चिमनी एज वेल एज मैनुअल। इस रिमोट में आप देखें रेड बटन जो सा है ये पावर को डिनोट करता है। जब आप इसको प्रेस करेंगे, जैसे अभी चिमनी अगर आप देखें तो इस टाइम स्टैंड बाई मोड में है। आप इसको प्रेस करेंगे, ऑन ऑफ को प्रेस करेंगे तो इसके अंदर सब बटन्स में लाइट आ जाएगी, और सेकंड बार आप इसको प्रेस करेंगे तो वापस ये स्टैंड बाई में आ जाएगा। आप इसको प्रेस करें, सारी लाइट्स आ जाएंगी। और फैन को जब आप प्रेस करेंगे, फैन, दिस इज द फैन बटन। ये आपका सर्विस मोड है। ये आपकी लाइट है,
ये आपका सर्विस मोड है टॉप पे, और इसके अंदर 2 टाइमर दिए हुए हैं जो कि आप यहां से भी टाइम सेट कर सकते हैं और इधर से भी इसका टाइम ऑफ टाइमर सेट कर सकते हैं। इसके अंदर ऑफ टाइमर जो सा है, प्रेस करने पे ये 3 मिनट का प्री सेट टाइम लेगा, जिसको आप बार बार प्रेस करके 60 मिनट्स तक ले जा सकते हैं ऑफ टाइमर। अब मैं आपको दिखा रहा हूं हाउ टू ऑपरेट विद दिस। ये आपका पावर है, एक बार आपने पावर को प्रेस किया, सारे बटन्स में लाइट आ गई है। अब आप फैन के बटन को प्रेस करेंगे, इज गेटिंग ओपन, पर आप इसमें देखेंगे कि ये सीधा 3rd स्पीड पे जा रहा है। जब आप रिमोट से ऑन करेंगे, फैन को पहली बार आप दबाएंगे तो ये F3 स्पीड पोजीशन में जाएगा। अब आपको इसकी स्पीड चेंज करनी है, दोबारा से प्रेस करें, F2 स्टेज में चला जाएगा एंड अगेन प्रेस करें, F1 मोड में चला जाएगा। अब आप ऑफ करना चाहते हैं, ये 60 सेकेंड्स, अगेन 60 सेकेंड्स मोड में चला जाएगा, प्री सेट टाइम है, और ये बंद हो जाएगा। अगर आप इसको बाईपास करना चाहते हैं, अगेन प्रेस द पावर बटन, बट रिमोट को आप प्रेस करेंगे तो ये इमीडिएट बंद नहीं होएगा। आपको इमीडिएट बंद करने के लिए मैन्युअली ही उसको बटन को एलईडी पे, फ्रंट पैनल पे मैनुअल बंद करना पड़ेगा। जैसे ही इसके अंदर 60 सेकेंड्स हो गए, चिमनी आपकी ऑफ हो गई, स्टैंड बाई में आ गई। अब इसी रिमोट से अगेन वी आर शोइंग कि आप अगर ज़्यादा टाइम इसके अंदर सेट करना चाहते हैं तो रिमोट से मिनिमम टाइम जो सा है, प्री सेट टाइम इज 3 मिनट्स। प्रेस करें, ये टाइमर है। जैसे ही आप इसको प्रेस करेंगे 3 मिनट आपको शो करने लग रहा है यहाँ पे कि ये चिमनी अब 3 मिनट के बाद ऑफ हो जाएगी। इस टाइम को सिर्फ आप बढ़ा सकते हैं, कम नहीं कर सकते। और अगर टाइम ज़्यादा आप फीड कर देते हैं और इमीडिएटली इसको बंद करना चाहते हैं, आपको पावर प्रेस करना है, और जब पावर आप प्रेस करेंगे तो ये वापस आपको 60 सेकेंड मोड में ले जाएगा। बट कंट्रोल से कम ये 1 मिनट चलती रहेगी और उसके बाद ये ऑफ होगी। पावर कंट्रोल पे, पावर को रिमोट कंट्रोल पे प्रेस करने पे वापस ये 60 सेकेंड में आ गया। अब ये 60 सेकेंड्स के बाद ऑफ होगी। अगर फिर भी आप उससे पहले इसको प्रेस करना बंद करना चाहते हैं, ऑफ करना चाहते हैं, तो आपको मैन्युअली पैनल पर जाकर पावर को प्रेस करना होगा। तो ये 60 सेकेंड्स भी